नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका लाइफ स्टाइल के बहुत ही कमाल के प्रोडक्ट अस्ताकाइंड एक्सपेक्टोरेंट कफ सिरप के रिव्यू में। क्योंकि दोस्तों अक्सर कफ यानी कि खांसी जैसी समस्याएं छोटे बच्चे में, बड़ों में, बदलते मौसम में व सर्दी के मौसम में इस तरह की ज़्यादातर समस्याएं आपको देखने को मिल जाती हैं। दोस्तों अस्ताकाइंड एक्सपेक्टोरेंट कफ सिरप बहुत ही बेस्ट प्रोडक्टिव कफ सिरप है। प्रोडक्टिव कफ यानी कि बलगम वाली खांसी जिसमें म्यूकस निकलता है। प्रोडक्टिव कफ जैसी ज़्यादातर समस्या आपको स्मोकिंग करने वाले व्यक्तियों में अक्सर देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों आज मैं स्पेशली प्रोडक्टिव कफ के लिए अस्ताकाइंड एक्सपेक्टोरेंट कफ सिरप के बारे में आपसे यहाँ पे बात करूंगा। तो दोस्तों अस्ताकाइंड एक्सपेक्टोरेंट हमें मार्केट में दो वेरिएंट में अवेलेबल होती है, 60 ml और 100 ml। फिलहाल दोस्तों मेरे पास यहाँ पर 60 ml की बोतल अवेलेबल है। अगर हम इसके मार्केटेड प्राइसेस की बात करें तो वो है ओनली 43 रुपीज़, जो कि आपको बड़ी आसानी से आपके नज़दीकी केमिस्ट शॉप से भी अवेलेबल हो जाती है। अस्ताकाइंड एक्सपेक्टोरेंट की सबसे अच्छी बात यह है कि दोस्तों ये शुगर फ्री है, इसलिए इसे हर प्रकार के डायबिटिक पेशेंट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर हम अस्ताकाइंड एक्सपेक्टोरेंट के कंपोजिशन की बात करें तो इस सिरप के ईच 5 ml कंटेन में यानी कि एक चम्मच में हमको मिलता है टर्बुटालिन सल्फेट IP 1.25 mg, ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड IP 2 mg और ग्वाइफेनिशिन IP 50 mg। टर्बुटालिन एक ब्रोंकोडायलेटर है जो कि म्यूकस को डायलेट करता है। नंबर 2 ब्रोमहेक्सिन, यह हमारी सांस की नली में मौजूदा बलगम को पतला कर देती है जिससे बलगम आसानी से बाहर निकल जाता है। और लास्ट में बात करें ग्वाइफेनिशिन की, तो ग्वाइफेनिशिन को एक सिरप के रूप में ले जाने पर यह हमारी सांस की नली में मौजूदा ग्रंथियों के प्रेशर यानी कि स्त्राव को बढ़ा देती है जिससे बलगम पतला होकर तेज गति के साथ आसानी से फेफड़ों से बाहर निकल आता है। साथ ही साथ यह हमारे कफ को रोकने का कार्य भी करता है। अगर इंडिकेशन के बारे में बात करें तो अस्ताकाइंड एक्सपेक्टोरेंट कफ सिरप का इस्तेमाल केवल प्रोडक्टिव कफ की स्थिति में ही प्रयोग करना होता है। अगर हम इस सिरप के एज बाय डोजेस की बात करें तो फॉर एडल्ट 10 से लेकर 20 ml दिन में 3 बार, और जो बच्चे 6 साल से लेकर 12 साल के बीच में हैं 7 से 10 ml दिन में 3 बार, और जो 6 साल से नीचे हैं वो बच्चे 5 ml दिन में 2 से 3 बार तक इसका इस्तेमाल कर सकते हो। तो दोस्तों आप जब कभी भी अस्ताकाइंड एक्सपेक्टोरेंट कफ सिरप का इस्तेमाल करते हो कम से कम 30 मिनट यानी कि आधे घंटे तक पानी का प्रयोग बिल्कुल भी ना करें। ऐसा करने से आपको इस कफ सिरप का रिजल्ट और भी बेहतर देखने को मिलेगा। कभी कभी आपको अस्ताकाइंड एक्सपेक्टोरेंट के इस्तेमाल से कुछ साइड इफेक्ट भी देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि मितली, हाथ व पैरों में कंपन होना इत्यादि। तो आप घबराएं बिल्कुल भी नहीं। ऐसा इसलिए होता है कभी कभी मेडिसिन में जो सॉल्ट मौजूद होते हैं वो कभी कभी आपकी बॉडी को शूट नहीं करते हैं, तो कभी कभी इस तरह के माइनर से रिएक्शन आपको देखने को मिल सकते हैं। अगर आपके साथ कभी भी ऐसा होता है तो मेडिसिन का प्रयोग आगे से बंद करें और उसके बारे में एक बार अपने पर्सनल डॉक्टर से अवश्य कंसल्ट करें। वैसे तो अस्ताकाइंड एक्सपेक्टोरेंट कफ सिरप बहुत ही इफेक्टिव और सेफ कफ सिरप है, घबराए बिल्कुल भी नहीं। तो दोस्तों ये थी इस कफ सिरप से जुड़ी सभी प्रकार की बातें। तो उम्मीद करता हूं कि आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक, दोस्तों में शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि दोस्तों इस चैनल पर मैं आपके बेहतर स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो अपलोड करता रहता हूं, जिससे कि आप स्वस्थ व फिट बने रहें। तो इसी के साथ मैं आपसे इजाजत लेता हूं। तो तब तक के लिए दोस्तों टेक केयर, गुड बाय।